अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं आपका नवीद दोस्त। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हाउ टू उर्दू एंड मेमोरी। तो दोस्तों आज की वीडियो ज़बरदस्त होने वाली है। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जैसे कि आप थंबनेल पढ़ के आए दोस्तों, आप कैसे अपनी रिंगटोन बना सकते हैं अपने नेम की। दोस्तों आप कैसे अपनी नेम की रिंगटोन बना सकते हैं दोस्तों, इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा दोस्तों। तो दोस्तों जैसे कि आपके पास कोई कॉल आए तो दोस्तों आपके पास जो कॉल आए वो आपके नाम उठा के कॉल आए, आपको रिंगटोन भी आए और कॉल भी आए, आपको वो बोले पिकअप द फोन, आपका नाम उठा के बोले पिकअप द फोन। तो दोस्तों आप ऐसे अपनी सिंपली बड़ी आसानी से दोस्तों वो आप रिंगटोन तैयार कर सकते हैं और अपनी रिंगटोन पे रख सकते हैं। दोस्तों आपको अगर दोस्त यार का नाम है, अगर आप दोस्त यार का भी नाम, हर किसी का नाम लिख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों वो कौन सी वेबसाइट, तो दोस्तों बिना टाइम वो वेबसाइट में आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं दोस्तों और मेरे इस वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों बिना टाइम गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों क्लिक करेंगे डिस्क्रिप्शन लिंक को तो दोस्तों इस वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। दोस्तों इस वेबसाइट पे पहुंचने के बाद तो दोस्तों मैंने कि जैसे कि बना के रखा हुआ है तो दोस्तों पहले के सुना देता हूँ, मैं आपको पहले सुना देता हूँ। Please pick up the call. Naweed Natasha, please pick up the call. ठीक है दोस्तों, ये क्या बोल रही है पता नहीं क्या बोल रही है। तो दोस्तों इसको पहले इसको कर देते हैं, करने के बाद आपको दिखा देता हूँ नवीद जान। ठीक है दोस्तों, अभी इसको ऐसे कर देते हैं दोस्तों। यहाँ पे करने के बाद 2 सेकंड वेट करने के बाद दोस्तों क्या होता है दिखा देता हूँ दोस्तों, अभी देखना। Naweed Jan, please pick up the call. ठीक है दोस्तों, कैसे ये इसने बोला नवीद जान पिकअप द फोन। आप क्या करना, आपको सिंपली आप डाउनलोड भी कर सकते हैं यहाँ पे दोस्तों। यहाँ पे सिंपली आपको डाउनलोडर मैनेजर हो या ना हो, आपको कौन सा डाउनलोडर मैनेजर या सेटअप, तो दोस्तों आपको डाउनलोडर सेटअप हो या ना हो तो दोस्तों आप ऐसे डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली आप इसको क्लिक करेंगे MP3 में, आप सिंपली क्लिक करने के बाद कुछ टाइम वेट करने के बाद ये डाउनलोड हो गया। ठीक है दोस्तों, आपके आंखों के सामने। तो दोस्तों आप ऐसे अपना नाम चॉइस करके रिंगटोन पे या मैसेज पे ऐसे रख सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे रिंगटोन पे या मैसेज पे ऐसे रख सकते हैं दोस्तों। मैसेज पे रिंगटोन पे आप देख सकते हैं, अलार्म पे ऐसे सेट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। तो दोस्तों आपको जैसे कि रोज़ न्यू वीडियो मिलती रहे रोज़ाना। तो दोस्तों हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।